हेलो गाइस, क्या हाल है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कीबोर्ड के बारे में। जेब्रॉनिक्स का कीबोर्ड है हमारे पास ZEB-KM2100। तो मैं बताऊंगा कि इसकी कीज़ कैसे हैं, कैसा वर्क करता है, सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। पूरी वीडियो देखें एंड तक। अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। सीधे अनबॉक्सिंग में देखें, अनबॉक्सिंग ज़्यादा कुछ इतनी अच्छी नहीं है, सिंपलिस्टिक सी है, ज़्यादा कुछ नहीं मिलता। सिर्फ कीबोर्ड एक पन्नी में रैप मिलता है। पीछे की साइड देखें, बॉक्स के पीछे की साइड में सारी इंफॉर्मेशन लिखी हुई है। 114 कीज़ हैं, मल्टी फंक्शनल कीज़ जो हैं वो 12 हैं, और पावर कंजम्पशन लिखा हुआ है इसमें, और की स्ट्रोक्स लाइफ लिखी हुई है। 1.2 मीटर केबल लेंथ है इसकी। इसके डायमेंशन दे रखे हैं, पैकेज डायमेंशन दे रखे हैं, और नेट वेट लिखा हुआ है कि 366 ग्राम का है ये, और लिखा हुआ है इसमें कंफर्टेबल है और साइलेंट है, वो तो अभी हम देख लेंगे। और 12 डेडिकेटेड हॉट कीज लिखा हुआ है, तो मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन सी हॉट कीज़ हैं ये, और इसमें और इंस्ट्रक्शंस दे रखे हैं, इंस्टॉल कैसे करना है इसको, सारी चीज़ें इसमें इंस्ट्रक्शंस दे रखी हैं। तो आप इस इंस्ट्रक्शंस को पढ़ लेना जब आप लोगे, तो ये आपको इजी पड़ेगा इसको इंस्टॉल करने के लिए। सीधे इस कीबोर्ड पे आते हैं कि इस कीबोर्ड में क्या क्या 114 कीज़ बता रखी है, और 12 मल्टी फंक्शनल, और इसको हॉट कीज़ का भी नाम दे रखा है। तो मैं बताता हूँ इसमें कि हॉट कीज़ क्या हैं। जो ये ऊपर की साइड में इन्होंने दे रखा है, यहाँ जो ये ऊपर की साइड में ये इनकी हॉट कीज़ हैं और मल्टी फंक्शनल कीज़ हैं। तो इसमें सारी चीज़ें, इसमें होम का बटन है, इसमें मेल करने का, इसमें म्यूजिक प्ले एंड पॉज करने का, और फॉरवर्ड बैकवर्ड आवाज़ कम ज़्यादा करने का, म्यूट करने का, प्लस एक नाइट के लिए बना रखा है बटन, और एक डे के लिए बना रखा है। मतलब कि नाइट लाइट ऑन करने के लिए और डे लाइट ऑन करने के लिए ये इस चीज़ के लिए यूज़ होगा। इसके अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करें, एज पर जो प्राइस है इसका 300 रुपीज़, इस हिसाब से इसकी कीज ठीक है, एवरेज है, क्योंकि का जिस हिसाब से इसका प्राइस है उस हिसाब से मुझे कोई कंप्लेंट नहीं है। और इनकी कीज की बात की जाए, कीज मेरे को थोड़ी इनकी हार्ड लगी। मतलब जब आप इसमें टाइपिंग कर रहे हैं, टाइपिंग करते वक्त आपको इसकी कीज थोड़ी हार्ड लगेगी। और यहाँ पे जो ऊपर हॉट कीज दे रखी हैं ये दब जाती हैं, मतलब सॉरी, दबती तो सारी हैं। कहने का ये मतलब है कि जब ये कभी कभी क्या होता है कि अगर हम कोई सा भी इनमें ऊपर में बटन दबाएंगे, वो बटन इसमें अंदर ही दब जाता है, दब के ही रह जाता है। जैसे कि मैंने एक दबाया, ये ऐसे दब के ही रह गया, ठीक है। तो ये चीज़ खराब है। और इसके अलावा इस कीबोर्ड में की जो केबल है वो अच्छी खासी लंबी है, आराम से कंप्यूटर के पीछे चले जाएगी। और लैपटॉप के लिए तो पता ही है, लैपटॉप तो हाथ में रहता है, तो उसमें कोई इशू नहीं है। तो मेन बात ये आती है कि इस कीबोर्ड को किसको लेना चाहिए। ये कीबोर्ड वो ले सकते हैं जो एक घर में एक्स्ट्रा कीबोर्ड रखना चाहते हैं, पहली बात उनके लिए है ये। कभी कभी क्या होता है, कोई किसी का एक कीबोर्ड खराब हो जाता है, या कोई ज्यादा महंगा कीबोर्ड खरीदे हैं, तो उनका कीबोर्ड वो सर्विस सेंटर गया होता है ठीक होने के लिए। उस केस में आप इस कीबोर्ड को यूज कर सकते हैं, क्योंकि वो 2-3 दिनों में वापस आ जाएगा, उसके बाद इसे वापस पैक करके रख देना है। दूसरे कौन लोग ले सकते हैं, जो अभी लॉकडाउन चल रहा है, वर्क फ्रॉम होम चल रहा है, आप अभी घर पे ही हैं तो कीबोर्ड देख रहे हैं, तो आप ये वाला ले सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा आपको काम नहीं करना होता। क्योंकि उसके कुछ टाइम बाद ही वो कीबोर्ड ऐसे ही रह जाएगा, और उसके बाद आप ऑफिस जाने लग जाएंगे, तो उसका कोई तुक नहीं बनता ज़्यादा महंगा कीबोर्ड लेने का। तो उस केस में भी ये अच्छा है। अगर मैं इस कीबोर्ड का ओवरऑल दूं प्राइस के हिसाब से, ये कीबोर्ड मुझे बहुत सही लगा। तो गाइज यही था छोटा सा रिव्यू, अच्छी तरीके से मैंने आपको समझा दिया होगा। तो इतना ही था इस वाली वीडियो के लिए। तब तक के लिए बाय, अगली वाली वीडियो में मिलते हैं।